नाश्ता करके हम इजाज़ लोगों के घर से निकले गिलगित की तरफ। एक मिनट, हाँ चलें। बड़ा मज़े का रोड है। ऐसे ही आपको थोड़ी और हाइट फील होगी। इजाज़ के घर वालों ने बहुत अच्छे हम लोगों को गिफ्ट दिए और अभी रास्ते में हम लोग इजाज़ ही की एक कज़न के घर रुकेंगे चाय पीने के लिए और कुछ चेरीज़ वहाँ से लेंगे। और वो जो ब्लैक था और ये क्या है? ये कुछ सुखाया है। ये हमारे यहाँ पे पालक होती है। हाँ, ये पालक को ना इस तरह सुखा के ना सब्जी में यूज़ किया जाता है। ये सब्जी में यूज़ होती है पालक। इधर कोई भी आइटम होगी ना वो इस तरह प्रिजर्व कर लेते हैं। यस। अब नहीं, अब आपके वन रोस्ट है प्रेशर कुकर नहीं, मेरा मतलब है यूज़ हो रहा है या यहाँ ही कुछ भी डाला होगा। इधर की ना वो बहुत मज़े की है राजमा दाल, बहुत आउट क्लास है। वो तो कश्मीर में भी थी। नहीं, ये वाली आप एक दफ़ा अगर कहती है ना, अभी आधा किलो का पैकेट ही वो आप सही शीरा निकाल कुक्ड नहीं कच्ची तो मैं बनाऊंगी वहाँ जाके। हाँ, बस ले लेते हैं। इतनी मज़े की होती है। अब इनके पास देखिए ये वाइट टूथ है। अच्छा, जो हम कल ब्लैक वाले खा रहे हैं। ये मेरे साथ इजाज़ हैं और उनके घर का विज़िट कर रहे हैं और उनकी बहन ने जल्दी से हमारे लिए खाना तैयार किया है। ये पूरा टूथ का दरख्त है ना, इनके पास था, इन्होंने शायद काट दिया पैक वाले से, इतने बड़े और मैं इधर आके बड़ा खाया मैंने। मैं तो जिस दिन से फ्रूट ही खा रही हूँ। इसकी सैम्पलिंग करने के बुक्स की सैम्पलिंग के बाद हम फिर जिस भी स्कूल में एडॉप्शन आती है ना, फॉर एग्जांपल आपका स्कूल है, आपको हम सैंपल प्रोवाइड करते हैं 5 से 6, आप उनको पढ़ते हैं, फिर आप हमारे साथ डिफरेंट पब्लिशर्स और होते हैं, आप तमाम उसका कंपैरिजन करके फॉर एग्जाम्पल कहते हैं कि यार ऑक्सफोर्ड की साइंस अच्छी है, मैं अपने स्कूल में साइंस की किताब लगाऊंगा। ये दूसरी रूटीन है। अच्छा, जो मैं कह रहा था ना, बिस्मिल्लाह İcaz pulmor ile cenab boya. İcaz olmaz. अच्छा मज़ा शहना अचानक ही वो Pulmor kurina dura ke sino ben है हम आलू मल खाते फिर वो जब स्कूल में लग जाती है ना, वहाँ भी उसके बाद भाई सेकंड ना दुकान से सुबह का नाश्ता भी इजाज़ की नानी के घर और दोपहर का जो लंच और खाना वो भी अभी इजाज़ की ये कज़न के घर हम लोगों ने किया और फिर हमने इनके पूरे घर का विज़िट और इनकी जगहों का विज़िट किया। सारा आपके बस सारे फैमिली के ताया अबू चाचा अबू घर भी सारे अच्छे बनाए हैं ना। अंदर चले। अंदर चले यहाँ ठीक है ऐसा मेरा 5 से आज अच्छी हवा है, आज ही है ना, आज ही हवा ज़्यादा चल रही है। हाँ आज हवा चल रही आज है। आप कहाँ की हो? कराची से आए हैं। कराची के? हाँ जी, सिंध के नहीं? वो सिंध कराची में ही है ना। अच्छा, ये अच्छा बनाया है। ये किचन है। ये हमारे कराची वालों की तरह बनाया है। बहुत अच्छा लगा। आजकल इस तरह बनाते हैं इधर भी। नहीं, मैं थोड़े से आपके वो पुराने वाले देख के आई हूँ ना, ट्रेडिशनल वाले। ओह गुड। अच्छा, सबका बैठना ये नीचे। पहला घर है जिसमें बेड देखा है मैंने। बैठे ना। नहीं, मैंने पहला घर है जिसमें बेड देखा है। अच्छा हाँ, बाकी बेड ये इजाज़ की जो कज़न है उनके इन लॉज हैं और उनकी अच्छा, सब rooms में देवरानियों ऐसे ही। से मैं मिल रही हूँ, वो अपना घर का विज़िट करवा बहुत रही ही है। अच्छा लगा। वेरी नाइस। अच्छा, वो ऊपर स्टोर। इजाज़ लोगों के भी ऐसे ही हैं सारे घर। इजाज़ है अपने चाचा वालों के घर है ना। हाँ, उधर भी गए ना हम लोग, गए थे। मामू के, नानी के, चाचा के, जी सबके घर गए, सबके घर। खाना एक्चुअली कर रहे थे वो लोग हम लोग का, फिर कभी अभी नाश्ता था नानी के घर। हाँ, फिर उधर से बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बड़ा अच्छा लगा। यादगार। अच्छा है। हाँ, जगह अच्छा है। बहुत बहुत अच्छा लगा आप लोगों से मिलके।
सर्दी यहाँ का खाना नहीं, सर्दी नहीं थी, मौसम खाना अच्छा अच्छा है। खाना बहुत अच्छा था। हाँ तो सब कुछ जो देसी है और हाँ। देसी घी में बनाया हुआ है। सब उनके नाम तो लज्जक और हाँ लेजिक बनाए थे, मेरी अम्मी ने कह रहे वो मेरा आपकी घर अम्मी? है। हाँ अम्मी है वो आपके घर में गई हाँ, ना? हाँ, हाँ। हाँ, आपके घर भी मैं गई, मेरे घर। बहुत अच्छा लगा। बड़े मेहमान नवाज सारे। हाँ ले हुरू से हाँ ना क्या दिनो बोल ये इजाज़ की बहन का ससुराल था और मैं उसको बता रही हूँ कि मैं मेके में आपके घर गई थी, वहाँ से मैं यासीन वैली से हो के आई हूँ। बहुत ही अच्छे और सादे और मिलनसार लोग थे ये सारे, और वहाँ से फिर हम लोगों ने आगे का रास्ता पकड़ा और इन सब से मिलके फिर सफ़र का आगाज़ शुरू। आला बालू हाँ अला वालू, ये इसी साइज़ का होता है लेकिन रेड। अभी फिलहाल तुर्श है। ये एप्रिकॉट है, अभी थोड़ा थोड़ा होना शुरू। ये उधर जो लगे थे, देखे थे मैंने वही है, लेकिन ये थोड़ा वो वशली हम कहते हैं ना, अच्छी क्वालिटी का। यहाँ पे थोड़ा जल्दी पकते हैं, ये देखिए आप थोड़े थोड़े येलो होना शुरू हो गए हैं। हाँ। वो पीछे फ्रूट इन लोगों के घर पे बहुत एक्स्ट्रा था और गॉड गिफ्टेड था। सो इन लोगों ने चेरीज़ का डिब्बा भर के, वो एक बॉक्स होता है उस सबको वही भर के देते हैं, इन्होंने भर के हम लोगों को दिया, जो कि हम 1 वीक तक कराची में खाते रहे। और अभी हम गेट से बाहर आ गए हैं, यहाँ तक इनका घर था, इतने बड़े बड़े घर हैं इन लोगों के। और फिर इन लोगों के साथ कुछ पिक्चर्स ली और फिर इन लोगों को अलविदा कहा और अपने सफ़र का आगे हम लोगों ने आगाज़ शुरू किया। एप्पल एप्पल है। हाँ एप्पल है। आप लोगों को तो फ्रूट खाने का यहाँ मसला ही नहीं है, तारा खा लिया, तारा खा लिया। बेचते भी हो? हाँ बेचते, हम नहीं बेचते, हमारे वो घर में वो खुद है मेरे रिश्तेदार। अच्छा, हाँ गिलगित में रहते हैं, इस्लामाबाद में रहते हैं। उनको बेचते हैं, उनको बेचते हाँ, कराची में रहते हैं। ये कह रहे हैं कि 22वें ग्रेड के हैं। हाँ सेक्रेटरी है, पता मुझे। सेक्रेटरी हैं, हाँ वो 4-5 जगह वो है डिपार्टमेंट। हैं। अच्छा, पता है वुमेन्स ह्यूमन राइट्स और वो चाइल्ड केयर, पता नहीं क्या, वो फिर एक यूथ का अच्छा 3 और 2 और बताए थे, अच्छा। वेलफेयर 4, एक और बताया। गुड्डू बता रहे हैं कि ये 22वें ग्रेड के ऑफिसर हैं जो हमारे साथ आए हैं, ये भी इन के कज़न हैं। ड्यूल है। ड्यूल पे चल रही है। सो ये सर हैं सेक्रेटरी, उनके साथ मेरी सिस्टर, सर, और सर के साथ मिसेस। 2000 लिटिल बॉयज़। मैं एक पिक्चर भी ले लूँ। इसकी बिजली पानी नहीं। असल में पानी की बिजली में माहौलियाती तब्दीली में बड़ा असर अंदाज करती है। मसला ये है, ये आपको या पंजाब से जितने भी लोग आए होते हैं ना, मेरे साथ जितने भी टूरिस्ट आए हैं, जितने भी यार दोस्त आए हैं, मेरे सबकी ज़ुबान पे एक ही चीज़ होती है कि यार पंजाब, ये मतलब इतना पानी यहाँ पे बिजली क्यों नहीं रहती? इतनी तेज़ धूप है ना, इतनी तेज़ इवेपोरेशन होती है यहाँ पे, इतनी तेज़ इवेपोरेशन होती है यहाँ पर। अगर इवेपोरेशन होती है, हर दूसरे दिन बारिश होती है, हर दूसरे दिन बारिश होगी ना, कोई ना कोई पहाड़ फटेगा, नीचे सैलाब आ रहा है, कोई ना कोई पहाड़ फटेगा, नीचे सैलाब आ रहा है, सैलाब आएगा। ये माहौलियाती इसमें अब आप देखें तो अक्सर आप बड़ा प्यारा लग रहा है यार। ये कौन सी जगह है? ये वो है हैदराबाद। वो शीट बड़ी मजे की लगाई है इसमें, ब्लैक सामने आगे की तरह था वो बड़ी शीट लगाई है। मेरी भी घर बना है, बड़ी है ये। बड़ा प्यारा एरिया है ये हैदराबाद है, महाराबाद। जबुके जबुके है। ये जाने के लिए पुल से जाना पड़ता है। वो पीछे लोग यहाँ पे भी आते होंगे मुझे लगता है। नहीं, ऐसी जगह नहीं है। बहुत ही खूबसूरत लोग, नेचुरल ब्यूटी और नेचुरल ही हर चीज़, पहाड़, दरिया, दरख्त,
वादियाँ, ग्लेशियर्स, हर चीज़ नेचुरल और बहुत अच्छा लग रहा था। ये कोई एक जगह पे रुके थे, पोनिया आई थिंक लिखा हुआ है, और यहाँ हम लोग पानी पीने के लिए थोड़ी देर के लिए रुके। जगह जगह रुक के हम लोग नेचर को एंजॉय कर रहे हैं। अपने सफ़र को हम लोग सफ़र नहीं समझ रहे, बल्कि बड़ी एक जगह और हमें शायद भूख लग रही है, तो हम लोग ये आगा खान हॉस्पिटल में, गिलगित का आगा खान हॉस्पिटल है, वहाँ चले गए हैं। और यहाँ थोड़ी देर के लिए हम लोग कैंटीन में जाएंगे, चाय वगैरह या कुछ खा पी के। ये देखें ज़रा कितना अच्छा हॉस्पिटल है, सेम जैसे कराची में भी आगा खानियों ने हॉस्पिटल बनाए हुए हैं। तो ये वहाँ से निकले और फिर हमने अपने सफ़र का फिर दोबारा आगाज़ किया। और अब हम किसी जगह रुके बगैर पहुँचेंगे नलतर वैली। ये हम इंजॉय करते हुए नलतर नगर हुंजा ये इस जगह पे पहुंच चुके थे और अभी नलतर की तरफ रवाना हो चुके थे। ऑलमोस्ट हम लोग पहुंच ही चुके थे और फर्स्ट टाइम पूरे सफ़र पे अभी गुड्डू ने ड्राइव किया, क्योंकि रोड बहुत ही अच्छे बने हुए थे। अच्छा होगा एक दफ़ा बाइक पे है ना, कल मुझे बंदा कह रहा था वो इसी का जो मालिक है रोड नलतर का बहुत खराब है। पहले है था ना, पहले बड़ा फर्क था इसका, अभी बनाया है, ये रिसेंटली बनाया है, 4 महीने पहले। मैं कह रहा हूँ नया रोड बना हुआ सारा। सारा लग रहा है गुड्डू। मैं नहीं जाऊँगा, तू चली जा। Now close your eyes and just listen and feel the sound of the water. The journey is not over yet. Don't forget to see the beauty of Pakistan. Take care. Bye bye.